सिर्फ 1 कप आटे से अगर इतनी खस्ता करारी अगर पापड़ी घर में बनकर तैयार हो जाती है तो बाज़ार से क्यों ही लेकर आना। हे एवरीवन, वेलकम टू फूडी भवी चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल हेल्दी आटा पापड़ी की रेसिपी, जिसे आप बहुत कम समय में घर पर बना सकते हैं। वैसे तो ये बाज़ार में इजीली अवेलेबल है, लेकिन वो मैदा से बनी होती हैं। लेकिन आज हम इसे बनाने वाले हैं सिर्फ आटे के साथ। तो चलिए देर ना करते हुए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिया है मैंने 1 कप आटा। ये गेहूं का आटा लिया है। साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी 3 चम्मच बेसन। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये इसके टेस्ट को काफ़ी इन्हेंस कर देता है, इसीलिए मैंने ऐड किया है। साथ ही इसमें डाल दिया आधी छोटी चम्मच अजवाइन और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। इन सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि नमक हमारा आटे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। अब मैं इसमें डालूँगी 3 चम्मच मोइन के लिए ऑयल। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मल रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। 3 चम्मच ही यहाँ पे मैंने बेसन डाला था और 3 चम्मच ही ऑयल डाल दिया है। इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है फिंगर टिप से। ऑयल जब हमारा अच्छे से आटे के साथ मिक्स हो जाएगा, तब आप इस तरह से उसकी मुट्ठी बनाकर देखेंगे तो वो टूटेगी नहीं, बिल्कुल होल्ड रखेगी अपनी शेप को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑयल को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने 1 कप पानी लिया है, लेकिन इस आटे को गूँथने के लिए सिर्फ 4 से 5 चम्मच पानी की ही ज़रूरत होती है। तो आप देख सकते हैं मैं बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके ही इसमें पानी ऐड करना है आपको, और बहुत ही सख्त सा आटा इसका बनाकर तैयार करना है। पूरी के आटे से भी थोड़ा सख्त ही आटा इसका गूँथ कर तैयार करना है हमें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके मैंने इसमें 2 से 3 बार पानी का यूज़ किया है। 1/4 कप से भी कम पानी का इसको गूँथने में यूज़ हुआ है। बहुत ही टाइट हाथ से ये आटा गूँथ कर तैयार करना है हमें, ताकि हमारी जो पापड़ी है वो काफ़ी खस्ता बने। तो यहाँ पर अच्छे से आटे को गूँथ लेना है। अब मैं यहाँ पर पानी का यूज़ नहीं करूँगी, बस इसे अच्छे से टाइट गूँथ लूँगी। तो यहाँ पर 5 से 7 मिनट का टाइम लगता है इस आटे को नीड करने में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने किस तरह का सख्त सा आटा इसका गूँथ कर तैयार कर लिया है। अब मैं इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए रख दूँगी, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो मैंने इसे 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख दिया था। 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं आटा हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। अब मैं इसकी छोटे साइज़ की लोइयाँ बनाकर तैयार कर लूँगी। बिल्कुल छोटे साइज़ की ही लोइयाँ बनाई है मैंने इसकी। आप चाहें तो एक बड़ी पेड़ी बनाकर भी उसे एक कटोरी की हेल्प से कट करके भी ये पापड़ी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इस तरह से बेल कर ये पापड़ी बनाकर तैयार की हैं। तो यहाँ पर तोड़ी हुई लोइयों से हम छोटी छोटी साइज़ की पेड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। इसी तरह से हमें सारी लोइयों की पेड़ियाँ बना लेनी है। अब मैं इन्हें इस तरह से बेल लूँगी। बिल्कुल पतला इन्हें बेलना है हमें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इस तरह से इसे बिल्कुल पतला बेल कर तैयार कर लूँगी। इसी तरह से हमें सारी पेड़ियों को बेल लेना है। तो यहाँ पर आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, बिल्कुल पतले साइज़ में इसे मैंने बेल कर तैयार किया है। बिल्कुल देखने में पापड़ की तरह लग रही है। इसी तरह से हमें बाकी की पेड़ियों को भी बेल लेना है। तो यहाँ पर सारी पेड़ियों को बेलकर अच्छे से मैंने तैयार कर लिया था। अब मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल को पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। इसे मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पर रखा हुआ है। एक एक करके इस तरह से हम इसमें पापड़ी को ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर 4 से 5 ही ऐड किए हैं। इन्हें बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें कुक करना है, ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो सकें। जैसे ही ये हल्का सा कलर चेंज करेंगे, उसके बाद हम इन्हें टर्न कर देंगे और दूसरी साइड से भी पका लेंगे। बिल्कुल फ्लेम को हमें लो ही रखना है, बीच में मीडियम या हाई भी नहीं करना है। तो मैंने इस तरह से इन्हें लो फ्लेम पर ही पकाया था। आप देख सकते हैं इनका कलर काफ़ी चेंज हो गया है। 3 से 4 मिनट इन्हें लगता है टाइम कुक होने में अच्छे से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पापड़ी हमारी अच्छे से फ्राई हो गई है और इनमें अच्छा सा गोल्डन कलर भी आ चुका है। बस अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा क्रिस्पी इन्हें करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं देखने में भी ये कितनी क्रिस्पी और करारी लग रही हैं। सेम इस तरह से हम बाकी की बची हुई पापड़ी को भी फ्राई होने के लिए डाल देंगे ऑयल में।
तो यहाँ पर इस तरह से हमने सारी पापड़ी को फ्राई कर लिया है। अब आप देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी बनकर तैयार हुई हैं। आप इन पापड़ी को किसी भी तरह की चाट में यूज़ कर सकते हैं या फिर चाय के साथ खाने में भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ ये कितनी क्रिस्पी बनकर तैयार हुई है। आप देख सकते हैं इनकी आवाज़ भी कितनी कड़क आ रही है और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हुई है। तो आप भी ट्राई कीजिए इस रेसिपी को और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप इन पापड़ी को ठंडा होने के बाद एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। 1.5 से 2 महीने तक आप इन्हें आराम से खा सकते हैं। ये बिल्कुल क्रिस्पी रहेंगी। तो इस तरह से आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर लीजिए और ठंडा होने के बाद इन्हें अच्छे से स्टोर कर दीजिए। ना ही ये टूटेंगी इस तरह से और बिल्कुल क्रिस्पी भी रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय श्री कृष्ण।